Dear students, good morning and Jai Hind. My dear children, today we are going to start the population ecology. Actually, we are discussing ecology and the next topic is population ecology. Today itself, we are going to discuss the population density and population interaction. As I have promised in the last class, that in the next class, we shall discuss the next topic of organism and population, that is population ecology, population interaction, population density, population size, as well as population growth. My dear kids, today we are also going to discuss about various factors affecting the population growth and population density. So, dekhiye bachcho, population ecology, what is population ecology? Population ecology is the study of populations in relation to environment, including environmental influences on density and distribution, age structures, jisme hum age pyramids bhi dekhenge, and then population size. Dhyan dijiye, population ecology ke antargat bachcho hum environmental jo population aur environment ke relation ki baatein karte hain. In fact, the relationship between population and its environment, jisme ki environmental influences aayenge density ke upar, distribution ke upar, age structure ke upar aur population size ke upar. This one is population ecology. And children, what is population? A population is a group of individuals of a single species living in the same general area. Ek kisi particular habitat या पर्टिकुलर जनरल एरिया में रहने वाले किसी सिंगल स्पीशीज के जो नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स है, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, उनको बोलते हैं पॉपुलेशन. फॉर एग्जांपल, एक पर्टिकुलर हैबिटेट या एरिया में डॉग्स की एक पॉपुलेशन, जितने भी डॉग्स की स्पीशीज है उनका मिला के एक पॉपुलेशन, ह्यूमन बीइंग जितने भी है उनका मिला के एक पॉपुलेशन, कैट्स जितने भी है उनका मिला के एक पॉपुलेशन. तो एक स्पीशीज का, ध्यान दीजिएगा मेरी बात को, एक स्पीशीज के जितने भी इंडिविजुअल्स हैं एक पर्टिकुलर गिवन एरिया में, दैट इज बेसिकली पॉपुलेशन. एंड द स्टडी ऑफ पॉपुलेशंस इन रिलेशन टू एनवायरनमेंट, इंक्लूडिंग एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस ऑन डेंसिटी, डिस्ट्रीब्यूशन, एज स्ट्रक्चर एंड पॉपुलेशन साइज आर कलेक्टिवली सेड टू बी एज पॉपुलेशन इकोलॉजी, जिसमें हम पॉपुलेशन के इकोलॉजी को डिस्कस करते हैं. एंड यू नो दैट द ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ द सिंगल स्पीशीज और यू कैन से सेम स्पीशीज, सिमिलर स्पीशीज लिविंग इन द गिवन एरिया, जनरल एरिया, इज नोन एज पॉपुलेशन. सो माय डियर किड्स, अ पॉपुलेशन इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स ऑफ द सेम स्पीशीज. ध्यान दीजिएगा, एक स्पीशीज का मैंने बताया आपको, तो किसी भी एक स्पीशीज के लिए अ पॉपुलेशन इज अ ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स of the same species interbreeding or closely related through the interbreeding and evolving as a unit. ध्यान दीजिएगा, या तो वो interbreeding ही हो और या तो इतने closely related हो कि interbreeding के through वह एक unit में evolve हो जाए, such as such group, in fact such group of organism is said to be as population. तो उसको क्या बोलेंगे? Population. हमें ध्यान यह देना है, इन पॉपुलेशन द ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म बिलोंगिंग टू सिमिलर स्पीशीज, सेम स्पीशीज विच इज इंटरब्रीडिंग स्पीशीज आर क्लोजली रिलेटेड एंड थ्रू इंटरब्रीडिंग दे इवॉल्व इनटू सेम यूनिट, सेम लाइन. अगर वह इंटरब्रीडिंग करके सेम यूनिट, सेम लाइन में इवॉल्व हो रहे हैं, दैट्स मीन इट इज पॉपुलेशन. ओके, आइदर they are belonging to the same interbreeding species, same species you can say, then it is also said to be a population. और आज बच्चों हम population की ही ecology पढ़ने जा रहे हैं. मैंने बताया population size या population density और population interaction की बातें करेंगे हम लोग. First of all, let us discuss about population density, my dear kids. First of all, population density. Density का मतलब आप जानते हैं, mass upon volume. सिंपली आप मास अपॉन वॉल्यूम को डेंसिटी बोलते हैं. यहाँ पर देखिएगा, अगर हम पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें बच्चों, तो नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ द सेम स्पीशीज पर यूनिट एरिया इज नोन एज पॉपुलेशन डेंसिटी, यानी मास अपॉन वॉल्यूम यहाँ पर यूनिट एरिया बोल देंगे. तो द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स
per unit area is known as population density, that is number of individuals upon area, unit square में दिया हुआ है, तो number of individuals upon area, that is population density. कैसे define करेंगे आप इसको? Population density is the number of individuals of the same species per unit area. Per unit area में depend करने वाले number of individuals of same species जो होंगे, वह population density कहलाएगा. Variation in density depends on the species and the ecosystem. ये जो जो population density में variation होता है बच्चों, या species पर भी depend करता है और ecosystem पर भी depend करता है. ध्यान दीजिएगा, species पर भी और ecosystem पर भी depend करता है. या variation, जो कि density के अंदर variation होगा, it depends upon the species as well as the ecosystem. And the population density is the number of individuals of same species upon area, that is in unit square. Okay, so number of individuals upon area, that is the number of individuals per unit area. Okay, this is said to be as population density. Population density को बच्चों population size भी कहा जाता है. Okay, यहाँ पर आप A, B, C तीन तरीके से देख रहे हैं. अगर हम molecules की बात करें, ये देखिए, ये यहाँ पर मॉलिक्यूल्स के बीच की दूरी जो है कम है, यहाँ पर इससे ज्यादा और यहाँ पर सबसे ज्यादा. जब आप सॉलिड, लिक्विड और गैसेस की तरीके से यहाँ पर आप पॉपुलेशन का देख रहे हैं डेंसिटी, कि यहाँ पर घनी डेंसिटी है, यहाँ पर जो है डेंसिटी थोड़ी सी रियरर हो रही है, सघन नहीं है, और यहाँ पर और ज्यादा खुल गई और कम डेंसिटी हो गया. तो यह डिपेंड करता है कि जो नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स अ पर्टिकुलर स्पीसीज पर यूनिट एरिया. ओके, तो यहाँ लिखा हुआ है बच्चों, देख रहे हैं आप, नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म पर यूनिट एरिया, स्पेशल डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्पर्सल इन दिस पैटर्न ऑफ स्पेसिंग ऑफ अ पॉपुलेशन, क्लम्ब्ड इवन या रैंडम. यह क्लम्ब्ड भी हो सकता है, देख रहे हैं आप, एक क्लम्ब्ड ग्रुप में पॉपुलेशन दिखाई दे सकता है, या इवनली फॉर्म हो सकता है, पूरे हैबिटेट में इवन अरेंजमेंट रहे, या रैंडम अरेंजमेंट भी हो सकता है, कहीं ज्यादा कहीं कम, कहीं ज्यादा कहीं कम. तो ये जो पॉपुलेशन का जो साइज है, यह डिपेंड करता है क्लम्ब्ड इवन या रैंडम फैशन में, डिपेंडिंग अपॉन द अवेलेबिलिटी ऑफ न्यूट्रिएंट्स आल्सो. और न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबिलिटी के ऊपर डिपेंड करता है इसका क्लम्ब्ड होना, इवन होना या रैंडम होना. बच्चों, ये क्लम्ब्ड होना, इवन होना या रैंडम होना, यह डिपेंड करता है अवेलेबिलिटी ऑफ एबायोटिक कंपोनेंट्स एज वेल एज द फूड अवेलेबिलिटी, मॉइस्चर, सो मेनी टाइप ऑफ अवेलेबिलिटीज आर नेसेसरीज. ओके, सो हियर द डिस्पर्सन इन पैटर्न ऑफ स्पेसिंग ऑफ पॉपुलेशन मे बी क्लम्ब्ड इवन आर रैंडम एंड द नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स पर यूनिट एरिया इज नोन एज पॉपुलेशन डेंसिटी. अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म का पर यूनिट एरिया में अगर हम नंबर देखेंगे, दैट इज पॉपुलेशन डेंसिटी, तब उसको क्या कहेंगे बच्चों? पॉपुलेशन डेंसिटी. या देखिए, पॉपुलेशन डेंसिटी चेंजेस टू पॉपुलेशन साइज, जाहिर सी बात है. पॉपुलेशन की जो डेंसिटी है बच्चों, यह चेंज करता है पॉपुलेशन के साइज को, एडिंग एंड रिमूविंग इंडिविजुअल्स फ्रॉम अ पॉपुलेशन. अगर पॉपुलेशन से इंडिविजुअल्स को ऐड किया जाए या रिमूव किया जाए, तो जाहिर सी बात है पॉपुलेशन का साइज इफेक्टेड होगा. यहाँ पर डायग्रामेटिक तरीके से मैं बर्थ, डेथ, इमिग्रेशन और इमाइग्रेशन को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ बच्चों. दीज आर द फोर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स. ओके, फोर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स इफेक्टिंग द पॉपुलेशन डेंसिटी एज वेल एज पॉपुलेशन साइज. आप देख भी रहे हैं यहाँ पर, देखिए, ये बर्थ जो कि पॉपुलेशन साइज को बढ़ा रहा होता है, कॉमन सेंस की बात है, जबकि डेथ, ये देखिए, डेथ, ये डेथ हो रहा है जो कि पॉपुलेशन के साइज को, पॉपुलेशन की डेंसिटी को रिड्यूस कर रहा होता है बच्चों. सिमिलरली इमिग्रेशन, द इनकमिंग ऑफ न्यू इंडिविजुअल स्पीसीज टू अ पर्टिकुलर पॉपुलेशन, इट इज सेड टू बी एज इमिग्रेशन. कॉमन सेंस की बात है, इमिग्रेशन जस्ट इनहेंसेस द पॉपुलेशन डेंसिटी. इमिग्रेशन होगा तो पॉपुलेशन की डेंसिटी क्या होगी? बढ़ जाएगी. एंड फोर्थ वन इज इमाइग्रेशन, दैट इज द
particular species, particular individuals of a population move away from this population and go somewhere else, go somewhere elsewhere in the next habitat, changed habitat, then it is said to be emigration. देखिए इमाइग्रेशन से और डेथ से आप देख रहे हैं बच्चों पॉपुलेशन डेंसिटी जो है ये रिड्यूस्ड हो रही है. वेयर एज बर्थ एंड इमिग्रेशन इनहेंसेस द पॉपुलेशन साइज और पॉपुलेशन डेंसिटी. और यहाँ पर आप ये पॉपुलेशन साइज देख रहे हैं बच्चों, यह पॉपुलेशन साइज जो कि बर्थ और इमिग्रेशन से बढ़ रही है जबकि डेथ और इमाइग्रेशन से घट रही है. ओके सो चेंजेस पॉपुलेशन डेंसिटी चेंजेस to population size, adding and removing individuals from a population, that is birth, death, immigration and emigration. इन चारों ही factors को हमें detailing करना होगा, define भी करना होगा. How can we measure population density? तो उसके लिए हमें इन factors को समझना पड़ेगा कि what is the birth rate of the particular area, given area, what is the death rate of given area. How many new individuals, new species have been arrived from somewhere else, and how many individuals, how many species have gone to somewhere else, to the next habitat or other some different habitat from the population. So these things depend upon the birth, death, immigration and emigration. My dear kids, see here factors that affecting the future population growth. यहाँ पर चारों मैंने फैक्टर्स को दिखा रखा है बच्चों. देखिए ये देखिए नेटेलिटी दैट इज द बर्थ रेट जस्ट एडेड इनहेंसेस. बर्थ रेट जब रहेगा तो ये इनहेंस करेगा पॉपुलेशन. देखिए प्लस का सिंबल है या पॉपुलेशन के साइज को बढ़ा रहा होता है. द बर्थ रेट दैट इज सेड टू बी एज नेटेलिटी एंड हियर द मोर्टेलिटी द डेथ रेट द नंबर ऑफ डेथ्स टेकन टेक्स प्लेस पर यूनिट एरिया दैट इज मोर्टेलिटी एंड नंबर ऑफ बर्थ टेक्स प्लेस पर यूनिट एरिया दैट इज नेटेलिटी. तो नेटेलिटी ऑटोमेटिकली इनहेंसेस द पॉपुलेशन साइज वेयर एज मोर्टेलिटी जस्ट रिड्यूसेस द पॉपुलेशन साइज. देख रहे हैं आप बिकॉज नेटेलिटी इज द नंबर ऑफ बर्थ टेक्स प्लेस इन द पर्टिकुलर गिवन एरिया इन द पर्टिकुलर गिवन टाइम वेयर एज मोर्टेलिटी इज द नंबर ऑफ डेथ इन द गिवन एरिया पर यूनिट टाइम. ओके दैट इज मोर्टेलिटी. तो जन्म दर और मृत्यु दर बच्चों बर्थ रेट एंड डेथ रेट. Birth rate enhances the population size, whereas death rate reduces the population size. Similarly, you are seeing here the immigration and emigration. Immigration is the process through which the new individuals arise in the particular habitat from elsewhere, कहीं और से, दूसरी जगह से. जब individuals किसी पर्टिकुलर पॉपुलेशन में अराइज हो रहे हैं तब उसको बोलेंगे बच्चों इमिग्रेशन. कॉमन सेंस की बात है इमिग्रेशन होने से भी पॉपुलेशन की साइज बढ़ जाएगी. एंड फोर्थ वन इज यू आर सीइंग इमाइग्रेशन व्हेन द नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स गो समवेयर एल्स टू द चेंज्ड हैबिटेट देन इट इज सेड टू बी एज इमाइग्रेशन एंड ऑटोमेटिकली इमाइग्रेशन रिड्यूसेस द पॉपुलेशन size. So from this diagram children you are just understanding that natality and immigration enhances the population size whereas mortality and immigration reduces the population size. Natality, birth rate and immigration ye dono population ke size ko badha rahe hain bachcho whereas mortality and immigration mortality that is death rate एंड इमाइग्रेशन ये दोनों क्या कर रहे हैं रिड्यूस कर रहे हैं पॉपुलेशन के साइज को बच्चों. सी हियर द डेफिनेशंस मैंने यहाँ पर डेफिनेशंस भी ले रखा है नेटेलिटी मोर्टेलिटी इमिग्रेशन और इमाइग्रेशन का ताकि आप और ज्यादा क्लियरली समझ सके कि किस तरीके से ये फैक्टर्स पॉपुलेशन साइज को या पॉपुलेशन डेंसिटी को इफेक्ट कर रहे होते हैं बच्चों. नाउ कम टू डिस्कस फर्स्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट फैक्टर दैट इज नेटेलिटी that is birth rate natality. The birth rate which is the ratio of total live birth to total population in a particular area over a given specific period of time. ध्यान दीजिएगा birth rate जो है it is the ratio of total live births या total births takes place
in a population in a area, population in a particular area in a specific specified time period. Okay, this is natality. You can say the birth rate. यानी किसी पर्टिकुलर एरिया में स्पेसिफिक स्पेसिफाइड टाइम पीरियड में जितने भी बर्थ हुए लाइव बर्थ दैट इज सेड टू बी एज नेटेलिटी एंड सिमिलरली द डेथ रेट व्हिच इज आल्सो द रेशियो ऑफ द टोटल नंबर ऑफ डेथ्स टू द टोटल पॉपुलेशन इन अ स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम. अब उसी स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम में जितना डेथ हुआ बच्चों दैट इज मोर्टेलिटी. देखिएगा एक बार डेफिनेशन को बच्चों. इन्हीं चारों डेफिनेशंस को आपको लिखना भी है. जब क्लास के बाद आप नोट्स बनाने लगेंगे तो ध्यान रखिएगा इन्हीं चारों डेफिनेशन को आपको लिखना है. नेटेलिटी, मोर्टेलिटी, इमिग्रेशन और इमाइग्रेशन के इन्हीं चारों डेफिनेशंस को आपको लिखना है क्योंकि यही चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जो पॉपुलेशन डेंसिटी को इफेक्ट कर रहे होते हैं. बच्चों ध्यान दीजिएगा ये पॉपुलेशन डेंसिटी को इफेक्ट कर रहे होते हैं, पॉपुलेशन साइज को इफेक्ट कर रहे होते हैं, नेटेलिटी, मोर्टेलिटी, इमिग्रेशन और इमाइग्रेशन. नेटेलिटी जैसा कि मैं बता रहा था आपको, नेटेलिटी इज बेसिकली द बर्थ रेट, टोटल नंबर ऑफ लाइव बर्थ टेक्स प्लेस इन द पर्टिकुलर पॉपुलेशन इन स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम इज नोन एज नेटेलिटी. एक स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम में जितना भी बर्थ हुआ किसी भी पर्टिकुलर पॉपुलेशन में बच्चों दैट इज नेटेलिटी एंड द डेथ रेट व्हिच इज आल्सो द रेशियो ऑफ टोटल नंबर ऑफ डेथ्स टू द टोटल पॉपुलेशन. और टोटल पॉपुलेशन में जितने नंबर ऑफ डेथ्स हुए दैट इज मोर्टेलिटी. कम टू द डिस्कस थर्ड डेफिनेशन दैट इज इमिग्रेशन. मैंने बताया भी आपको कि कोई जितने भी नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म आते हैं, देखिए द नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म्स मूविंग इनटू एरिया ऑक्युपाइड बाय द पॉपुलेशन इज कॉल्ड एज इमिग्रेशन. अगर किसी एरिया में पहले से ही कोई पॉपुलेशन रह रहा है, ऑक्युपाई किया हुआ है, वहां पर ऑर्गेनिज्म का आ जाना दैट इज इमिग्रेशन. कॉमन सेंस की बात है, पॉपुलेशन के साइज को क्या करेगा, बढ़ा रहा होगा. ठीक है, द नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म्स moving into area occupied by the population is called as immigration. अगर कोई area occupied है population के through और वहां पर number of organism आ जाए from elsewhere, ठीक है, somewhere else, अगर somewhere else से आ जाए organism किसी particular area में जहां पे organism already जिसको occupy किए हुए हो, जहां पे organism या population रह रही हो, so this is said to be as immigration. And it will automatically enhances the existing population. और जो existing population है, जो पहले से उस area में रह रही है, उसकी size automatically क्या होगी? बढ़ जाएगी. And number four, you are seeing here, e-migration children. E-migration is what? The number of organisms moving out of the area. ध्यान दीजिएगा. Number of organisms moving out of the area occupied by population is known as e-migration. अगर कोई एरिया किसी पॉपुलेशन ने ऑक्युपाइड कर रखा है और वहां से नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म कहीं और चले जाए, मूव समवेयर एल्स, देन इट इज सेड टू बी इमाइग्रेशन. एंड कॉमन सेंस की बात है, इमाइग्रेशन ऑलवेज रिड्यूसेस द साइज ऑफ पॉपुलेशन, दैट इज पॉपुलेशन डेंसिटी. क्योंकि इमाइग्रेशन हुआ है, नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स चले गए एग्जिस्टिंग पॉपुलेशन से, तो एग्जिस्टिंग पॉपुलेशन की साइज ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगी बच्चों. So here you are seeing the definition of natality, mortality, immigration and emigration, which are the four important factors affecting the population size. अब यह डायग्राम आपको और ज्यादा अच्छा समझ में आ रहा होगा बच्चों. देखिए, natality plus mortality minus immigration plus emigration minus. Okay, these plus signs are showing that enhancement in the population size or population density, whereas this minus signs of mortality and emigrations are demonstrating the reduction in the population size. Okay, the decreasement in the population size, or you can say population density children. So these are the factors
अब इन फैक्टर्स के आधार पे हम इक्वेशन बनाएंगे पॉपुलेशन साइज का या पॉपुलेशन ग्रोथ का। ध्यान से समझिएगा बच्चों, द नेटेलिटी एंड इमिग्रेशन कंट्रीब्यूट टू इंक्रीज। वी हैव सीन, अभी हम लोगों ने पीछे देखा कि नेटेलिटी और इमिग्रेशन कंट्रीब्यूट टू इंक्रीज इन द साइज एंड डेंसिटी ऑफ द पॉपुलेशन, या पॉपुलेशन के साइज और डेंसिटी को बढ़ा रहे होते हैं नेटेलिटी, बर्थ रेट और इमिग्रेशन। वेयर एज मोर्टेलिटी एंड इमाइग्रेशन कंट्रीब्यूट टू डिक्रीज इन पॉपुलेशन। दीज टू फैक्टर्स, मोर्टेलिटी एंड इमाइग्रेशन, ये दोनों जो फैक्टर्स हैं बच्चों, मोर्टेलिटी दैट इज डेथ रेट और इमाइग्रेशन दैट इज द नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म विच मूव आउट फ्रॉम द पर्टिकुलर पॉपुलेशन टू समवेयर इल्स। सो दीज फैक्टर्स मोर्टेलिटी एंड इमाइग्रेशन कंट्रीब्यूट टू डिक्रीज इन पॉपुलेशन, या पॉपुलेशन को कम कर रहे होते हैं। अभी मैंने आपको पीछे रे डायग्राम में दिखाया कि किस तरीके से नेटेलिटी और इमिग्रेशन पॉपुलेशन के साइज को इंक्रीज कर रहे होते हैं, जबकि मोर्टेलिटी और इमिग्रेशन तो इंक्रीज कर रहे होते हैं, जबकि मोर्टेलिटी और इमाइग्रेशन जो है वो पॉपुलेशन के साइज को डिक्रीज कर रहे होते हैं बच्चों। सो द इक्वेशन फॉर द पॉपुलेशन ग्रोथ इज एन टी इज इक्वल टू एन जीरो प्लस इन लार्ज ब्रैकेट बर्थ रेट प्लस इमिग्रेशन, इन दोनों को प्लस कर देंगे, देन माइनस द डेथ रेट प्लस इमिग्रेशन, बिकॉज यू आर नोइंग वेरी वेल दैट बर्थ रेट एंड इमिग्रेशन जस्ट कंट्रीब्यूट टू इंक्रीज द साइज ऑफ पॉपुलेशन, वेयर एज डेथ रेट एंड इमिग्रेशन कंट्रीब्यूट टू डिक्रीज द पॉपुलेशन साइज। इसीलिए एन टी इक्वल टू एन जीरो प्लस बर्थ रेट प्लस इमिग्रेशन एंड इट विल बी जस्ट रिड्यूस्ड माइनस देन डेथ रेट एंड इमिग्रेशन। यहाँ पर एन टी और एन जीरो को समझना होगा आपको, एन टी पॉपुलेशन डेंसिटी एट टाइम गिवन टाइम एंड एन जीरो एट द बिगिनिंग, पॉपुलेशन एट द बिगिनिंग, बाकी आप चारों से परिचित हैं। बी डिजिग्नेट्स बर्थ रेट, आई इमिग्रेशन, डी डेथ रेट एंड ई इमाइग्रेशन। हमें यह जरूर समझना होगा बच्चों कि बर्थ रेट और इमिग्रेशन हमेशा पॉपुलेशन के साइज को बढ़ा रहे हैं, पॉपुलेशन की डेंसिटी को इंक्रीज कर रहे हैं, जबकि डेथ रेट और इमाइग्रेशन हमेशा पॉपुलेशन की डेंसिटी को कम कर रहे होते हैं बच्चों। यहाँ लिखा भी हुआ है द नेटेलिटी एंड इमिग्रेशन कंट्रीब्यूट टू इंक्रीज इन द साइज एंड डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन, वेयर एज मोर्टिलिटी एंड इमाइग्रेशन contribute to decrease in the population size. Okay, so the what will be the equation? Equation will be n is equal to n zero plus birth rate plus immigration minus death rate plus immigration. B birth rate, I immigration, D death rate, E immigration. N t population at the given time, population density at the given time, and n zero population density at the beginning. So n t is equal to n zero plus b plus i plus d plus e. तो birth rate plus immigration को जोड़कर बच्चों उसमें से death rate plus immigration को minus कर देंगे हम यहाँ पर, तो हमें population density एक particular given time पर निकल कर पता चल जाएगा कि population density क्या होता है बच्चों। तो यह population density और next topic हम लोग start करेंगे बच्चों population interaction, क्योंकि हम लोगों ने आज population ecology start कर दिया है। We are discussing the first chapter of ecology, that is organism and population. There are four chapters in our syllabus: organisms and population, biodiversity and conservation, ecosystem and environmental issues. Okay, so population density हम लोग जो पढ़ रहे हैं बच्चों, यह organism and population का पार्ट है। कुछ चीजों को जो ecosystem की कुछ चीज है like biotic and abiotic components, उसको हम लोग इसी चैप्टर में यहाँ डिस्कस किए हैं, बिकॉज जो इकोसिस्टम का एबायोटिक कंपोनेंट था वो इसी चैप्टर में दिया हुआ है, तो हम एक साथ में इकोसिस्टम के एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट्स को देखें जरूर बच्चों। बट वी आर डिस्कसिंग ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, कीप दिस थिंग इन योर माइंड दैट वी आर जस्ट इलेबोरेटिंग ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, एंड टुडे वी हैव स्टार्टेड द वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर अवर बोर्ड एग्जाम दैट इज पॉपुलेशन इकोलॉजी। एंड इन पॉपुलेशन इकोलॉजी we have seen the population density, that is population size, and all the four factors responsible for affecting the population size like natality, immigration,
mortality and immigration. Now see the next topic, children, that is population interaction. Population interaction are the effects organism in the community have on one another. अगर कोई कम्युनिटी है जहां पे कई पॉपुलेशन रह रहे हैं, कई पॉपुलेशन, तो उनके बीच का जो आपस का इंटरेक्शन होता है बच्चों, ऑन द बेसिस ऑफ देयर न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट, दैट इज सेड टू बी एज पॉपुलेशन इंटरेक्शन. एन ऑर्गेनिज्म इंटरेक्शन विथ इट्स एनवायरमेंट आर फंडामेंटल टू द सर्वाइवल ऑफ दैट ऑर्गेनिज्म एंड द फंक्शनिंग ऑफ इकोसिस्टम एज ए होल. इकोसिस्टम की फंक्शनिंग भी और उस ऑर्गेनिज्म का सर्वाइवल उस पर्टिकुलर जगह पर. आप जानते हैं जो अगर सेम स्पीसीज में इंटरेक्शन होगा, दैट इज सेड टू बी ए इंट्रा स्पेसिफिक इंटरेक्शन. और अगर अलग अलग स्पीसीज के बीच में इंटरेक्शन होगा बच्चों, दैट इज सेड टू बी एज इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन. तो इस इंटरेक्शन भी अलग अलग है. सम इंटरेक्शंस आर इंट्रा स्पेसिफिक एंड सम इंटरेक्शंस आर इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शंस. यू आर सीइंग हियर दैट पॉपुलेशन डू नॉट एग्जिस्ट एलोन इन नेचर. पॉपुलेशन नेचर में अकेले नहीं रहता है. The way organisms interact is important for the survival of species. किसी species के survival के लिए यह जरूरी है कि वह दूसरे organism के साथ किस तरीके का interaction रखता है, on the basis of their survival, on the basis of their nutritional requirement. So there are two types of interaction, children. I have told you already: intra-specific interaction and inter-specific interaction. मैंने बताया आपको, the interaction between same species is said to be as intra-specific and the interaction between two different species is known as inter-specific interaction. Intra-specific interaction are those that takes place among the organism of same species, okay? While inter-specific interaction are those which happen among individuals of different species. याद रखेंगे बच्चों, जो यह population interaction हम start करने जा रहे हैं, यह भी अलग अलग तरीके के होते हैं. कुछ intra-specific interaction होते हैं तो एक ही स्पीसीज में आपस में इंटरेक्शन होगा, और जबकि कुछ इंटर स्पेसिफिक इंटरेक्शन जो कि अलग अलग स्पीसीज में इंटरेक्शन होगा, जिसके बेसिस पे बच्चों म्यूचुअलिज्म, कमेंसलिज्म, अमेंसलिज्म, प्रीडेशन, पैरासिटिज्म, ओके, अलग अलग कमेंसलिज्म, अमेंसलिज्म, म्यूचुअलिज्म, प्रीडेशन, पैरासिटिज्म, ओके, ये तमाम हम लोग अलग अलग तरीके के पॉपुलेशन इंटरेक्शन की बातें करेंगे. म्यूचुअलिज्म, जैसा कि आप जान रहे हैं, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग की बातें करेंगे, किस तरीके से दो अलग अलग ग्रुप ऑफ स्पीसीज आपस में सिम्बायोटिक एसोसिएशन बनाते हैं. जबकि कंपटीशन, जहां पे ऑर्गेनिज्म आपस में कंपटीशन क्रिएट करते हैं फॉर देयर सर्वाइवल. इन प्रीडेशन, ऑर्गेनिज्म डायरेक्टली किल द स्मॉलर वन, वीकर वन एंड ईट इट, इंगल्फ इट. वेयर एज इन पैरासिटिज्म, द माइक्रोब्स एंड अदर पैरासाइट्स जस्ट इन्वेड ऑन द होस्ट बॉडी एंड लिव ऑन host body just as the parasite take the nourishment from the host body, okay? Either they will be endoparasite living inside the host body or ectoparasite living outside the parasite. Then two special kind of interaction we have to discuss, that is commensalism and amensalism. Commensalism, that is feeding on table. Feeding on table means one group will be benefited and another group will be neither benefited nor harmed. Oh, and amensalism is just opposite of commensalism. In amensalism, one group of species is harmed, whereas another group of species is neither benefited nor harmed. So this one is amensalism. So commensalism, amensalism, mutualism, predation, parasitism, and competition. These are six kind of interaction we have to discuss in detail, my dear kids, in population interaction, which is the interaction between different species of a population for their survival. And we have seen that this interaction is either intra-specific or inter-specific. Agar ek hi species ke beech mein interaction hoga unke survival ke liye, unke nutritional requirement ke liye, so such kind of interaction is said to be as intra-specific interaction. And if the interaction between two group of species is done, then it is said to be as inter-specific इंटरेक्शन. तो पॉपुलेशन इंटरेक्शन भी दो तरीके के, और ये छह टाइप आप देख भी रहे हैं, मैंने इनके बारे में आपको बताया. कमेंसलिज्म, म्यूचुअलिज्म, कंपटीशन, पैरासिटिज्म, प्रीडेशन एंड अमेंसलिज्म, दैट इज एलोपैथी. सो माय डियर किड्स, इन दिस वे टाइम इज ओवर एंड वी हैव स्टार्टेड द पॉपुलेशन इकोलॉजी टुडे.
we have seen the population size, population density, and all four factors: natality, mortality, immigration, and emigration. We have seen the definition as well as the ray diagram to showing the effect of these factors on the population size or population density. We have derived the formula also for the NT, that is the population density at a given time. Okay, population density at a given time के लिए हम लोगों ने formula भी derive कर लिया, birth rate, death rate, immigration और immigration को लेकर, and then after we have started just population interaction. We have seen that this interaction, which is based on their survival, the organism survival, their nutritional requirement, in fact, and this interaction is of six type: commensalism, mutualism, competition, parasitism, predation, and emmensalism, which we shall discuss in detail in the next class about population interaction. So my dear kids, in the next class we shall start population interaction. Thank you very much.